हाउ टू फिक्स सैमसंग M31 कॉल साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर कॉल साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। कॉल करते वक्त दोस्तों साउंड क्लियर नहीं है, साउंड के रिलेटेड इश्यूज है, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। अगर दोस्तों कॉल स्पीकर में प्रॉब्लम है तो उसके रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम बात कर रहे हैं कॉल साउंड, ठीक है, यानी कि आपको कॉल पे साउंड अच्छे से सुनाई दे रहा है आपके कॉल एयर स्पीकर में। तो अगर दोस्तों ऐसा कोई चीज़ यहाँ पर हो जाते, कॉल साउंड आपका जो है दोस्तों काम नहीं करते, तो वीडियो अंत तक आप जरूर देखना। जो भी मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अगर आपको कॉल साउंड प्रॉब्लम है, ठीक है, अगर आपको कॉल साउंड में प्रॉब्लम है तो चेक करें आपका नेटवर्क कनेक्शन कैसा है। अगर नेटवर्क कनेक्शन पे दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू निकला तो आपको दिक्कतें हो सकती है। उसके लिए आपको क्या करना है, एक बार सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा जनरल मैनेजमेंट, उसमें जाए, स्क्रॉल डाउन करते हुए रीसेट पर क्लिक करें और उसके बाद रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। रीसेट सेटिंग पर टैप करें, मोबाइल पासवर्ड भर दीजिए। मोबाइल पासवर्ड भरने के बाद दोस्तों एक बार बैक कीजिए और जाइए कनेक्शन पे। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है मोबाइल नेटवर्क और ये चेक करेंगे दोस्तों कि आपके जो मोबाइल नेटवर्क है वो कहाँ पर कनेक्ट है, 4G 3G 2G, ठीक है। तो नेटवर्क को एक बार स्विच करके देखिए। अगर 4G काम नहीं कर रहे अच्छे से तो 3G पर कनेक्ट कीजिए, अगर 3G काम नहीं कर रहे तो 2G या फिर 4G पर आप दोबारा से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आपको नेटवर्क कनेक्शन जो है स्विच करना है। स्विच करने के बाद दोस्तों चेक करके देखिए प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा ख़राब है तो आप ये भी कर सकते हैं, नेटवर्क ऑपरेटर पर जाके आप नेटवर्क को ऑटोमेटिकली या फिर मैन्युअली सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर बटन आपको दिख रहा होगा, वहाँ पे क्लिक करके आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे कर सकते हैं। साथ साथ में दोस्तों अगर आपको कॉल साउंड प्रॉब्लम, कॉल साउंड इशू है तो चेक करें आपका मोबाइल कनेक्शन कहीं पे कनेक्ट तो नहीं है, जिससे कि ब्लूटूथ डिवाइस में कनेक्ट हो सकते हैं, तो ब्लूटूथ कनेक्शन को ऑफ करें। साथ साथ वाईफाई कॉलिंग अगर आपने इनेबल कर रखा है तो वाईफाई कॉलिंग को भी बंद करें, क्योंकि वाईफाई कॉलिंग का सबसे बेड एक्सपीरियंस रहा है मेरा, ठीक है। नेटवर्क कितने अच्छा हो ले तो नेटवर्क जितने भी अच्छा होगा वाईफाई कॉलिंग पे प्रॉब्लम तो आता ही है कई बार। तो आप दोस्तों यहाँ पर जो है वाईफाई कॉलिंग को बंद करके नॉर्मल कॉल यूज़ करके देखिए, अच्छे से आपको सुनाई देगा। सारे साथ में आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू नहीं होगा, ठीक है। तो ये सारे सॉल्यूशन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको अभी भी प्रॉब्लम आते हैं तो ऐप्स पर जाए, स्क्रॉल डाउन करें और फ़ोन सर्विस को ढूंढ के निकाल लीजिए। तो यहाँ पे फ़ोन सर्विस, उसके बाद आपको यहाँ पे स्टोरेज पर जाना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, ओके कर देना है। डेटा क्लियर करने के बाद दोस्तों आपको जाना है परमिशन पे, सारे परमिशन अलाउ कर देना है। परमिशन अलाउ करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करना है। एक बार चेक करके देख ले दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा, ठीक है। एक बार हो सके तो दोस्तों अपने सिम कार्ड को इजेक्ट करके इंसर्ट करके देखिए, सिम को बाहर पे निकाल के उसको दोबारा से री इंसर्ट करके देख सकते हैं। तो ये सारे चीज़ आप कर सकते हैं यहाँ पर प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए। बाय एनी चांस आपको अगर अभी भी प्रॉब्लम आते हैं कॉल साउंड पे तो आप मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। मोबाइल सॉफ्टवेयर का ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा आपको, तो जाइए मोबाइल सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए एंड देन दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू नहीं होगा। तो इस तरीके से कुछ आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।